सब्सक्राइब कीजिए मॉकटेल रेसिपीज इंडिया यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन पर ऑल सिलेक्ट करके बेस्ट मॉकटेल रेसिपीज सबसे पहले देखें। लेट्स गेट गोइंग। दोस्तों, कोई भी बीमारी हो, कोई भी वायरस हो, उससे फाइट बैक करने के लिए हमारे शरीर के डिफेंस सिस्टम का मजबूत होना बहुत जरूरी है और तुलसी काढ़ा इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए एक सबसे अच्छा होममेड तरीका है। ये जो इंग्रेडिएंट्स मैं यूज करने वाला हूं, इसके एक ना अनेक फायदे हैं। इस इम्यूनिटी बूस्टर काढ़े को बनाने के लिए हमें इन चीजों की जरूरत पड़ेगी। दालचीनी का एक छोटा टुकड़ा, तुलसी के 3 पत्ते, एक लौंग, 2 काली मिर्च, गुड़ का एक छोटा टुकड़ा, 1/4 छोटी चम्मच हल्दी, 1/4 छोटी चम्मच सौंठ और 250 मिलीलीटर पानी। तो चलिए बनाते हैं इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा। सबसे पहले एक स्टील की हंडी लेके उसमें पानी डालना है और उसी में सौंठ पाउडर, हल्दी और बाकी के मसाले जैसे लौंग, दालचीनी, काली मिर्च और 3 तुलसी के पत्ते भी डाल देने हैं। ये सब हंडी में डाल देने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा। इसे मिला लेंगे और अभी गैस चालू करके इसे फुल फ्लेम पर उबाल आने तक रखेंगे। इसे 2-3 मिनट लग जाएंगे। अभी ये ऐसे अच्छे से उबलने के बाद गैस फ्लेम को कम कर देंगे। इसे सिमरिंग करना है 7-8 मिनट तक और तब तक पानी भी आधा ही बचेगा। दोस्तों, तुलसी के पत्ते एसिडिटी और इंडाइजेशन जैसे कई पेट की बीमारियों का समाधान भी है। साथ ही इससे ब्लड शुगर लेवल भी नियंत्रित रहता है। और दोस्तों, हल्दी में भी बहुत सारे मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होते हैं जो हमें स्वस्थ रख सकते हैं। अभी गैस को बंद कर देना है और ये गरम गरम जो काढ़ा बन गया है उसे छान लेना है एक मग में। जिसे डायबिटीज नहीं है वो ये काढ़ा पीने से पहले एक छोटा टुकड़ा गुड़ का खा सकते हैं। इस काढ़े को जितना हो सके गरम ही पीजिए। दोस्तों, इस इम्यूनिटी बूस्टर काढ़े को हर सुबह खाली पेट पिएंगे तो ये आपके बॉडी की नेचुरल डिफेंस सिस्टम को बेहतर बनाएगा और आपको बीमारियों से भी बचाएगा। दोस्तों, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ में जरूर शेयर कीजिए ताकि वो भी इसे बना के पिए और उनको भी बीमारियों से बचने में हेल्प होगी, क्योंकि प्रिवेंशन इज ऑलवेज बेटर देन क्योर। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, स्टे हेल्दी, बाय बाय।